आराम से। रहने दो अब। ये मेरे हस्बैंड हैं जो कनाडा रहते हैं और घूमने गए हैं निगारा फॉल्स देखने के लिए। कितना खूबसूरत लग रहा है, ब्यूटीफुल लग रहा है। और यहाँ पे सब लोगों ने रेनकोट पहनी है क्योंकि जो पानी के छींटे हैं वो कपड़ों को गीला कर देते हैं, इसलिए यहाँ पे ज़्यादातर लोग सभी पहन के रखते हैं रेनकोट को। और मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ देख कर। अगले साल तक मैं भी यहाँ पे होंगी तो ऑफ कोर्स देख लूँगी। और सब लुफ्त उठा रहे हैं यहाँ के निगोरा फॉल्स का। पानी जो बह रहा है, कितनी ऊंचाई से बह रहा है और सुंदर लग रहा है, सुंदर नज़ारे लग रहे हैं यहाँ पे देख कर। देख रहे हो वो जो टावर सा, वो है CN टावर, टोरंटो में, कनाडा। और देखिए कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं। लोग यहाँ पे शिप में बैठ कर देख रहे हैं यहाँ के नज़ारे। तो जो लोग बैठे हैं वो शिप में और पूरा टोरंटो को देख रहे हैं। ये है मेरे हस्बैंड। ये तो पहले साढ़े 7 बजे हम लोग खुले में चढ़े थे बाप रे, कहाँ हालत होती थी। बस इतनी बड़ी जगह खुले में बांध देते थे घूमते रहो अपना गोल गोल। उसमें डर भी तो लगता है, इसमें थोड़ी डर लग गया, इसमें थोड़ी डर लग रहा है, इसलिए डर तो उसमें लगता है। हम तो पहले वाली बैठे थे हरियाणा वाली के साथ। बोला भाई जी बहुत डर लग रहा है, बोलते भाई आँख बंद कर ले, देखना नहीं कहीं, तब मेरा हाथ पकड़ कर बैठने का फायदा ही क्या। अभी असली खेल तो पता कहाँ पे? कनाडा वंडरलैंड में असली खेल। स्पीड अभी तो इतनी ज्यादा है ना, राइडर तो पूछो मत, पूरा दिन निकल जाए ना भी आप ना घूम पाओ। वंडरलैंड चलता एक बार। अभिमन्यु बॉक्स की ओपनिंग कर दी है और अपने शूज़ को ओपन कर रहे हैं। दिखाओ बेटा कैसा है, कैसा लगा शूज़? अच्छा लगा आपको? अरे वाह, आपके तो न्यू शूज आ गए हैं। अरे वाह, इतनी खुशी, इतनी खुशी। ये मैंने ऑर्डर करवाए थे 2 साल से 2.5 साल के बच्चे तक का शूज है, लेकिन इसके पैर में थोड़ा सा लूज है पर हो जाएगा फिट। अभी वैसे अभिमन्यु 1.5 साल का है तो इसको फिट हो जाएगा। ये शूज़ मैंने ऑर्डर मीशो से किया है और अभिमन्यु के पैरों में आ रहा है, हल्का सा लूज़ है लेकिन उसको आगे चल के फिट हो जाएगा आराम से। एक और पार्सल आ गया है, चलो देखते हैं इस पार्सल में है क्या। तो पार्सल में है ये पेपर जो कि किसी काम का नहीं है मेरे, और ये है मामा अर्थ का फेस क्रीम फॉर बेबीज़, एंड ये है बाय हग का फेस क्रीम।